अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी। लाहौर शाहपुर कांजरा मंडी और ये देखिए जी, आप कट्टा मार्केट है सारी, ठीक है जी। ये देखिए सारी कट्टा मार्केट है और इधर जाते हैं सारी मार्केट में रेट लेते हैं और कस्टमर का आइडिया देते हैं। और वीडियो से पहले रिक्वेस्ट भाई चैनल पर नए जी लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर सक नई वीडियो आप लोग बहुत सारी पहुँच सके। और लाला किन्ने कट्टे आई लेंदे 12 लेंदे नीली रावी दे। और पहले कट्टे आपको मैं चेक करवा देता हूँ, ठीक है जी। और ये ठीक है, ठीक है जी। और ये कट्टे हैं जी, आज रेट लेते हैं, क्या रेट है और क्या डिमांड है, वजन का आइडिया दे देता हूँ। तकरीबन 2 मन प्लस से 2.25 मन तक ये, ठीक है। और लाला जी की डिमांड लाई जे 1.65 ते हाँ ना दी की बात है 1.55। मोबाइल नंबर शेयर नहीं होगा। अच्छा जी, फाइनल 1.55 और मीट वेट आपको बता दिया और 2.25 मन, ठीक है। और ये रेट है जी, और मज़ीद रेट शेयर लेते हैं, ठीक है। और अच्छा, ये कटियाँ खड़ी है जी, कोई भाई कहता है जी कटियाँ लेनी है, ठीक है, तो कटियाँ मिल सकती हैं जी आपको। और कट्टा मार्केट है जी सारी। लाला की डिमांड लाई है कट्टे की डिमांड लाई है? डिमांड है ना दी भाजी 75,000 75 ते हाँ ना दी की बात है? हाँ ना 75 फाइनल है। मोबाइल नंबर शेयर 02 440 पंजाब भाई भाई इंटरेस्टेड भाई रब्ता कर सकते हैं जी। और ये देखिए ठीक है, खूबसूरत है माशाल्लाह। और ठीक है, फाइनल है जी। और ये रेट है जी फाइनल। अच्छा, ये मैं आपको दिखा दूँ कि सारी कट्टा मार्केट है, ठीक है, ठीक है। और ये ठीक है, और ये जानवर आ गए जी लाला जी कितने कट्टे आए लेते हैं? 6। और ये देखिए ठीक है, खूबसूरत दाने हैं। की भरा ने डिमांड लाई है 90 ना और 90,000, मजीद रेट शेड लेते हैं जी। और दिखाते हैं आपको कट्टे 2, 4, 6, 8, 10, 12 कट्टे हैं जी। और पूछते हैं कितने में क्या डिमांड है, वजन का आइडिया दे देते हैं 2-2 मन। और लाला जी की हाल है, कितने कट्टे आई लेते? 12 की डिमांड लाई जी 95। वजन का थोड़ा आइडिया दे गोश्त वजन है ना 70 के जी। और 70 के जी बता रहे हैं, ठीक है। और ठीक है जी, ये डिमांड है जी। और इसमें कभी पेशी हो जाती है, फाइनल नहीं होता, आपको पता है, ठीक है। अच्छा जी, रेट लेते हैं जी, बड़े कट्टे हैं तकरीबन 2-2 मन के। और डिमांड पूछते हैं कि डिमांड है भाई साहब की डिमांड लाई जी 35 ना 2 मन 2.5 मन 2.25 मन शायद। अच्छा जी, 1.35 के हिसाब से और 2.25 मन बता रहा है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं कि रेट है और कमी पेशी हो जाती है, इसमें फाइनल नहीं होता, ठीक है। की डिमांड लाई अच्छा, ये इसमें जी कट्टे मंजी लाला की हाल है, कितने कट्टे आए लेंदे? 12 ने भरावा माशाल्लाह, खूबसूरती देखिए जी आप, ठीक है। और की डिमांड लगा लगी डिमांड 15। अच्छा, 1.15 और चीज़ें देख लीजिए आपके सामने, ठीक है। अच्छा, ये डिमांड है कि इसमें कभी पेशी हो जाती है, जानवर, ठीक है। आइडिया मैं बता देता हूँ आपको। और कई भाई कहते हैं यार रेट ज़्यादा है, रेट ज़्यादा नहीं होता, ये डिमांड होती है, ठीक है। इसमें कमी पेशी हो जाती है। और रेट लेते हैं जी मज़ीद। लाला की हाल है, की डिमांड लाई है? ये देख रहे जी 2, 4, 6, 7 दाने। अच्छा, डिमांड 1,20,000 1.20 है, ठीक है। और वजन देखो कटिया दी वजन कितना 10
वजन है 150 प्लस 150 प्लस ਤੇ ਭਾਜੀ 1,05,000 में फाइनल है मोबाइल नंबर है जी ਹਾਂਜੀ शेयर कर 0329 हाँ जी 48 196 196 मेरे भाई को जरूरत होवे हाँ जी दे देंगे अगर कोई भाई तोल के लाना चाहे 650 तोल के 650 केड़ी जगह फार्म आपका रोज बटवा रोज बटुआ जी और 650 जी आप कट्टे दिखा देता हूँ मैं आपको ठीक है ठीक है देखो और बस ये हमारे खर्चे ने ठीक है जी इंटरेस्टेड भाई रब्ता कर सकते हैं जी और ये जी आज निकाला ठीक है और मजीद माल शाल दिखाते हैं आपको ठीक है हाँ जी 230 अच्छा जी 230 और ये देख लीजिए आप 15 के हिसाब से बता रहा है और ये छोटे हैं जी 4 ठीक है और मजीद रिएक्शन लेते हैं जी माल दिखाते हैं आपको मंडी का और ये देखें जी कट्टे खड़े हैं भाई के पास हाँ लाला की डिमांड लाइए किन्ना लेंदे कट्टे आज पंजी दे भाव ना हाँ ना दी आवाज दस किन्ना लगा ही रेट हाँ अच्छा 125 है और फाइनल नहीं है जी ठीक है ये डिमांड कभी पेशी हो जाती है इसमें ठीक है और मजीद रेट से लेते हैं अच्छा और ये कट्टे खड़े हैं जी 2 4 6 8 10 12 14 16 कट्टे हैं जी और रेट पूछते हैं जी क्या रेट है और भाई साहब की पुठे ना डिमांड लाई जी 85 ना सुथरी पनीरी वाला नीली रावी। जी नीली रावी सारे सुथरे माशाल्लाह 85 बस मेरा बाल बारह किसी ढंग में मेरा अच्छा वो मेरा है। ये देखे जी मोबाइल नंबर है जी जी नंबर शेयर करो 01335 इंटरेस्टेड भाई आपका कर सकते हैं तोल के की रेट दस जी 620 रुपये 620 और इस तरह के दाने हैं जी खूबसूरत और रेट आपके सामने है जी और मजीद दिखाते हैं आपको माल शाल आते थोड़ा है उतार चुके हैं जी ठीक है जी और ये ठीक है ये रेट है जी मजीद माल शाल दिखाते हैं आपको और रेट लेते हैं गारंटी है ना जी ठीक है मंडी की जो सूरत है डाउन जा रही है ठीक है और मैं आपको दिखा देता हूँ ये सारे खड़े और क्या हाल है हाँ जी भाई साहब की हाल है वासलाम कितने आज कट्टे लेंदे माशाल्लाह 13 कट्टे दे सुथरे आप बारह बदनी और मुनाफा कमाने वाले इंशाल्लाह ठीक है मैं आपको राउंड से चेक करूँगा सारे कट्टे चेक करो इंशाल्लाह नीली और रावी का ब्रांड है माशाल्लाह और सारे पश्मा वाले माशाल्लाह आज कितना ठीक है जी और ये ठीक है भाई साहब की पुठे ना डिमांड है अभी ने 10 मांग रहा है अच्छा तो हाँ ना दी की बात है हां ना आज एक पॉइंट एक 5 फाइनल होना है वजन का आइडिया कंटिन्यू कर लेंगे लेकिन ये के निकाल ले वजन का आइडिया दसो 70 किलो 170-80 केजी और ये देखो बड़े कट्टे नहीं छोटे नहीं है हाँ जी बड़े कट्टे ठीक है जी और आप देख सकते हैं जी सारे कट्टे में माशाल्लाह क्वालिटी का माल है जी मोबाइल नंबर शेयर करो हाँ जी 9169 430 और आइए डेट तारीख दस दियो आज 620 रुपये किलो और 15 जुलाई 2026 है जी और दूध का दिन है ये सारा माल लगा है अच्छा जी मजीद माल शाल दिखाते हैं आपको हाँ तो माशाल्लाह वीडियो आपने देखी जी वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट करें और बेल आइकन पर प्रेस ताकि नई वीडियो आप तक बहुत सारी पहुंच सके तब तक के लिए मैं मुतारक दीजिए जैसे अल्लाह हाफ़िज़।